उसके बाद तुम एक काम करो बेटा, 1 प्याली सरसों का तेल लो जी 4 जवे लहसुन के लो बगैर छिले हुए, जी और जी थोड़ी सी हल्दी डालो और उसको खूब पकाओ। थोड़े से जी। दाने अजवाइन के भी डाल दो। इतना अच्छा पकाओ अच्छा। कि लहसुन बिल्कुल स्याह हो जाए। फिर उसको अच्छा ठंडा करो। ठंडा करके जी तुमने छान लेना है। छान के जी रोज़ाना रात बच्चे की पसलियों पे और सीने पे हल्का हल्का मसाज करो, ठीक जी है। जी और कसी हुई बनियान पे ना, और डायरेक्ट पंखे में या एसी में नहीं लेटाओ, साइड पे लेटाओ, ठीक है। और जी पैरों के तलवों के ऊपर रोज़ाना रात विक्स लगाओ, तो बच्चा जी आराम से सोएगा, रात भर नाम को खांसी नहीं होगी, जी जी। ठीक है। चलो और ठीक है। दूध में भी थोड़ी सी कच्ची हल्दी मंगवा लो, थोड़े से दूध जी में डाली, गरम किया, उसको पिला दिया। इससे कितना जी फ़ायदा होगा तुम खुद हैरान रह जाओगे, जी जी। चलो ठीक ठीक है, है। बहुत शुक्रिया आपका ओके आपका। बेटा, जीते रहो।